हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल ऑल सॉल्यूशन। आज मैं आपके लिए एक ऐसा वीडियो लाया हूँ जिसके द्वारा मैं आपको दिखाना और बताना चाहूँगा कि फिल्म इंडस्ट्री में आवाज़ शूटिंग कैसे किया जाता है। आप सभी बहुत सारे मूवी देखे होंगे, बट कुछ फिल्मों का नाम जैसे सुल्तान, नीरजा, सिंघम, दंगल, रईस, सीक्रेट सुपरस्टार, गोलमाल अगेन, तुम्हारी सुलू, फुकरे रिटर्न्स, टाइगर जिंदा है, क्रिश 3 और हाँ, बाहुबली। चलिए एक फिल्म डायरेक्टर से हम मिलते हैं और पूछते हैं कैसे वो आवाज़ को रियलाइज़ करते हैं, अपने मूवी में कैसे दिखाते हैं। जो माइंड है वो हमेशा साउंड के बारे में ही सोचता रहता है। फोली ये लाइव साउंड इफेक्ट्स है। जैसे एक कैरेक्टर चल रहा है तो उसकी चलने की आवाज़, एक कैरेक्टर बैठ रहा है उसके बैठने की आवाज़, कुर्सी खींचा और किसी ने क्लैप किया, उसने क्लैप की आवाज़, कोई भी हलचल हो रही है फिल्म में तो उसको क्रिएट करना वापस। अब ये जो जस्ट फोली का रूम है ये हमारा कुछ 10 बाय 16 का रूम है और ये काफ़ी है एक फिल्म का फोली। कोई भी कितनी भी बड़ी फिल्म हो यहाँ हम कर सकते हैं। In all the action sequences, the location props are artificial. Like whatever walls you're seeing, it's artificial. Whatever props hitting the actor or everything is artificial. So to give it real feel and real solid impact to the action, we need to use all real props here in Foley Studio. I am a 90 kg guy, so but when I give a footstep, say for Kareena, so I have to sound that 40, 45, 50 kg light and walk like her. ये हुमा कुरैशी की सैंडल है, तो ये उसने 1.5 इश्किया में पहनी थी। अब ये हमारे लिए एडवांटेज इसलिए है क्योंकि इसका साइज़ थोड़ा सा बड़ा है, तो हम लोग इसको पहन पा रहे हैं। बम ब्लास्ट में ऐसा होता है कि जब ब्लास्ट होता है तो घर टूट रहा है, खिड़कियाँ हैं वो साथ में गिर रही हैं, ब्रिक्स गिर रहे हैं, उसमें डस्ट गिर रहा है, तो वो सारी साउंड्स हम लोग क्रिएट करते हैं ब्लास्ट में। To learn proper Foley, it will take years to get it, right, because the emotions, the authenticity, everything. ऐसे ही वीडियो पाने के लिए सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करें। थैंक यू।